हेलो। मैं डॉक्टर एन एल बत्रा ग्वालियर से। मैं आपको थोड़े से कुछ ऐसे हिंट दे रहा हूँ जो आपकी लाइफ में बच्चों के लिए बड़ों के लिए काम आएंगे, होम्योपैथिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। सर्दी ज़ुकाम का मौसम चल रहा है। अपने बच्चों को सर्दी ज़ुकाम से बचाने के लिए आप लोग थोड़ी सी सावधानी बरतें। बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए उसको ठंडे से बचाना तो एक कॉमन बात है, परंतु अक्सर बच्चों जिनको ज़ुकाम खांसी होता रहता है उनके लिए होम्योपैथी कैसे यूज़फुल हो सकती है, मैं उसके बारे में आपको आज बताने जा रहा हूँ। जिन बच्चों को सर्दी ज़ुकाम कफ कोल्ड जल्दी होता है या सेंसिटिव है सर्दी पकड़ने के लिए, तो उसको टेंडेंसी को ख़त्म करने के लिए एक होम्योपैथिक दवाई है सैपोनेरिया। सैपोनेरिया 30 दिन में 3 बार 2-2 बूंदे थोड़े से 1-2 चम्मच पानी में डाल के उनको 3 बार पिलाएं या 4 बार पिलाएं। ये देने से उनकी सर्दी पकड़ने की टेंडेंसी ख़त्म हो जाएगी। अगर नहीं ख़त्म हो रही और बच्चों को ज़ुकाम या थोड़ा सा खांसी है और बुखार आ रहा है साथ में, तो आप थोड़ा सा बायोकेमिक मेडिसिन का सहारा लेने से आपके बच्चे की आपकी तकलीफ़ जल्दी ख़त्म हो सकती है। बायोकेमिक मेडिसिन में फेरमफास 3x, कालीम्यूर 3x और नेट्रम सल्फ 3x, इनमें से किन्हीं औषधियों का एक या दो का, या कभी कभी बरसात के दिनों में सर्दी के टाइम में नेट्रम सल्फ की भी ज़्यादा इकट्ठी ज़रूरत पड़ सकती है, तो इनको तो मिलाया जा सकता है। ये तीनों मिला के देंगे तब भी, या फेरमफास जो फर्स्ट एंटी इन्फ्लामेटरी कराती है वो दे सकते हैं, काली मिर्च दे सकते हैं। इनके देने से वो जो आप सैपोनेरिया देंगे उससे आधा घंटा पहले या बाद में 3 बार वो और 3 बार वो दीजिए, 2-3 दिन में अंतर आएगा। अगर तकलीफ़ ज़्यादा है तो अपने फैमिली फिजिशियन से भी संपर्क करें, और यदि ठीक होना चालू हो जाए तो आप मेरे से भी संपर्क कर सकते हैं यदि आवश्यकता पड़े तो। मेरा नंबर आपको मिल जाएगा। यहाँ ये भी ध्यान रखिए, कई बच्चे छींकते ज़्यादा हैं। थोड़ी थोड़ी सी सर्दी लगते ही छींकना चालू हो जाता है, सवेरे उठते हैं और छींकना चालू हो जाते हैं। तो ऐसे बच्चों को नेट्रम म्यूर 30 या 200 एक डोज दें, एक आज एक कल एक परसों। छींके आना भी उनकी बंद हो जाएंगी और आपका बच्चा स्वस्थ हो जाएगा। दवाई गुनगुने पानी से दें, विशेषकर बायोकेमिक। और जो वैसे दवाई पानी में देनी है वो पानी भी शुद्ध होना चाहिए, या गुनगुना हो चाहे नहीं हो, पर शुद्ध पानी ले और बायोकेमिक गुनगुने पानी में दे। बच्चा आपका ईश्वर ने चाहा तो जल्दी ठीक होगा। होम्योपैथिक बीमारियों संबंधी और भी मेरी वीडियो आती रहेंगी, और आप इस पे कमेंट्स करें, मैं आपके जवाब देने का प्रयास करूँगा। थैंक यू।